अमेज़न वन पृथ्वी के फेफड़े दक्षिण अमेरिका में फैला हुआ है। यह दुनिया का सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वन है, जो लगभग 55 लाख वर्ग किमी में फैला है। यहाँ 40,000 से अधिक पौधों की प्रजातियां और 2.5 मिलियन कीट प्रजातियां पाई जाती हैं। अमेज़न नदी विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है, जो 400 किमी लंबी है। वनों की कटाई और जलवायु परिवर्तन से यह वन खतरे में है। अमेज़न वन पृथ्वी की जलवायु और पारिस्थितिकी तंत्र के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है।